देखिए, गोरखपुर में ज़ू को देखने के लिए इतनी ज़्यादा संख्या में लोग आते हैं क्योंकि ज़ू के अंदर एक विशेष गाड़ी का बंदोबस्त किया गया है। जो अगर विजिटर्स चाहते हैं इस गाड़ी के अंदर बैठ कर के एंजॉय करना, तो उनके लिए ये ख़ास सुविधा बनाई गई है। देखिए अंदर ये डॉग्स, इनको हम बत्तख कहेंगे। इन बत्तखों के अलावा जो हैं कई ऐसे ही पक्षी हैं जो अंदर आपको दिख जाएंगे। देखिए, इसको देखिए।